ये बाहर निकलेगा ये इस तरीके का देखने को मिलेगा आपको। अंदर से काफ़ी गहरा कट है और बाहर थोड़ा बहुत ये फेस बराबर है, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड गरारी होती है। अब क्योंकि ये पतला हो गया, पहले ये काफ़ी मोटा था, तो अब क्या होगा, तो यहाँ पर आप देखिए जो मैंने इसको फिट किया तो आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में ये चलेगा, देखिए। तो यहाँ पर देखिए जो मेन इसका क्लच है, क्लच के अंदर से हल्की सी भी किसी चीज़ की साउंड नहीं है। दोस्तों ये जो क्लच हाउसिंग होता है ना, जब आप इसमें बार बार प्राइमरी गियर डाल के थक जाते हैं और इसकी आवाज़ तब भी बंद नहीं होती, तो ऐसे में जाहिर सी बात है आप इसके अंदर नया कंप्लीट असेंबली जो ये क्लच हाउसिंग होती है ये इसके अंदर नया चेंज कर देंगे। लेकिन यहाँ पर आज मैं आपको जो हमारे पास ये पुरानी बाइक का जैपनीज़ जो ये क्लच हाउसिंग होता है, इसके जो पीछे बड़ी गरारी होती है, इसको किस तरीके से रिपेयर करते हैं ये आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। और किस तरीके से इसकी बिल्कुल फ्रेश आवाज़ होगी ये भी मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। तो गाइस यहाँ पर जो हमारी हीरो बाइक का ये क्लच हाउसिंग होता है, तो अक्सर होता क्या है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूँ जो ये क्लच हाउसिंग है, यहाँ पर ये हीरो होंडा की आप ये जो इसकी बैजिंग है, लोगो है, ये देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर 02 यानी कि ये 2002 मॉडल है, तो काफ़ी पुरानी बाइक है। तो अक्सर होता क्या है, जब हमारी बाइक के जो गियर्स होते हैं वो काफ़ी टाइट लगने लगते हैं, तो उसका सोल्यूशन तो हम कर देते हैं। मान लो जो इसका गियर शिफ्टर होता है उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, गियर शाफ्ट में प्रॉब्लम आ जाती है, या यहाँ से जैसे कि ये क्लच हाउसिंग यहाँ से कट गया है, तो यहाँ पर ये गियर टाइट लगेंगे भी और टाइट निकलेंगे भी, ये इसकी प्रॉब्लम रहती है, ठीक है। इसके चलते तो यहाँ पर ये प्रॉपर काम नहीं करेगा। दूसरा यहाँ पर जो इसके अंदर ये रबड़ वगैरह कट जाती है तो यहाँ पर ये आवाज़ करने लगता है, ठीक है। तो ये इसके कुछ रीज़न होते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो हमारा क्लच हाउसिंग होता है इसको तो आप चेंज कर देते हैं तकरीबन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो मैं बाइक का काम कर रहा हूँ, इसका 3-4 बार काम हो चुका है, लेकिन किसी ने अभी तक यहाँ पर जो है ना तो इसको थोड़ा सा घिसाया है और ना ही इसको चेंज किया है। तो यहाँ पर चलिए ये तो हम चेंज करेंगे ही। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ जो मेरे पास ये यहाँ पर रिको कंपनी का होता है, ये तो हमें मार्केट से नहीं मिला, लेकिन हम इसके अंदर ये MK लाइट वाला डालेंगे। और डालेंगे कौन सा ये मैं आपको दिखा दूँ। देखिए जैसे कि ये पुराना मॉडल है, ठीक है। यहाँ पर ये जैसे कि पहले वाले ये क्लच हाउसिंग आते थे, तो यहाँ पर अब हमने इसके अंदर जो है ये वाला क्लच हाउसिंग डालना है, ठीक है, ये वाला डबल कट वाला। अब ये तो हम डालेंगे ही, ठीक है। अब मेन प्रॉब्लम इसमें क्या है, यहाँ पर जब आप उसके अंदर जो है ये 3-4 जो प्राइमरी गियर होते हैं डाल देते हैं बार बार डालने पर, तो बार बार डालने पर होता क्या है, तब भी उसकी जो आवाज़ होती है की, ठीक है, जो क्लच हाउसिंग जो हमारी प्राइमरी गियर आवाज़ करने लगती है वो भी यहाँ से ठीक नहीं हो पाती। तो अब उसका सोल्यूशन क्या है, तो ऐसे में जाहिर सी बात है बहुत सारे मैकेनिक क्या करते हैं, जो ये कंप्लीट क्लच हाउसिंग होता है इसको ही चेंज कर देते हैं। तो इसको आपने चेंज नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ पर तो चलिए कस्टमर के बजट के ऊपर बात है कि अगर वो पैसे खर्चता है तो हम उसको चेंज कर देंगे, अब हमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ पर देखिए चलो एक बंदे के पास ऐसा भी है कि बजट ना हो, तो हम क्या करते हैं, अब मेन होती है ये जो इसकी बड़ी गरारी होती है ना, इसको हमने किस तरीके से रिपेयर करवाना है। जी हाँ, इसको किस तरीके से रिपेयर करवाना है और रिपेयर करवा कर इसकी किस तरीके से आवाज़ बंद करनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो इसकी रिवेट होती है यहाँ से आप उनको कटवा लें। इसके बाद जो हमारा ये पुराने वाला क्लच हाउसिंग होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मैं इसको यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ। तो जैसे ये बाहर निकलेगा ये इस तरीके का देखने को मिलेगा आपको। अंदर से काफ़ी गहरा कट है और बाहर थोड़ा बहुत ये फेस बराबर है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम किस तरीके से रिपेयर कराएंगे, तो मैं यहाँ पर खराद वाले के पास आया हूँ। तो यहाँ पर आज आपको हम ये दिखाएंगे किस तरीके से हमने इसको रिपेयर करके इसको पलटवा के इसमें फिट करना है, और तब बाद में आपको मैं इसकी साउंड सुनाऊंगा, ठीक है। तो चलिए अब हम दिखाते हैं। तो पकड़िए अंकल जी इसको। तो यहाँ पर हमारे अंकल जी जो है जो खराद वाले इसको यहाँ पर रिपेयर करेंगे, किस तरीके से करेंगे ये आज हम आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले जो है इसको जो है देखिए ये कड़ा स्पेशल है जी, क्या ये कड़ा स्पेशल है इसका फेस वास्ते है ना। अच्छा ठीक है जी। तो यहाँ पर ये कड़ा जो है इसका स्पेशल होता है ताकि पीछे फेस मिल जाए ना, फेस मिल जाएगा, इसको बराबर इसके करना है ना, ताकि इसमें कोई लाइन आउट ना हो, इसकी बराबर कटिंग हो जाए। तो अब किस तरीके से करेंगे अब देखिए यहाँ पर। तो सबसे पहले जो है इसको ये खराद में सेट कर लेते हैं। तो चलिए पहले खराद में इसको फिट कर लेने दो, इसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो मैं इस बाइक का इंजन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये हमारी क्रैंक है, यहाँ पर आपको दिखा दूँ। तो मैं इसके अंदर ये अरोमा की असेंबली किट डलवाता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको दिखा दूँ। देखिए अरोमा की, ठीक है, अरोमा यहाँ पर लिखा हुआ है। और यहाँ पर ये इस साइड में अरोमा की
आप बैरिंग देख सकते हैं, ठीक है। फैग के मैं बैरिंग डलवाता हूँ, आपको मैं दिखा दूँ यहाँ पे। देखिए ये फैग लिखा है यहाँ पे, ठीक है, 6304, ये इसका नंबर होता है। हीरो की जो क्रैंक वगैरह होती हैं 100 सीसी वाली, इनके अंदर जो बैरिंग होते हैं, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ पर करवाना है, प्लस यहाँ पर जो हमारा ये क्लच हाउसिंग है। तो अब यहाँ पर देखिए किस तरीके से ये रिपेयर इसको करेंगे। तो पहले जो इसका ये उभरा हुआ हिस्सा होता है यहाँ पे, तो यहाँ पर देखिए जो हमारा बोर है, यहाँ पर मैंने इसके अंदर 1 mm यानी कि 100 नंबर का पिस्टन बोर कराया है। और जो हेड है हमारा, इसके अंदर हमने जो है उषा कंपनी के वाल डलवाए हैं और दोनों गाइडों को लगवाया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर कस्टमर के बजट के अनुसार जो है हमने काम करना है। तो इसके अंदर जब कभी दिक्कत आएगी कुछ साल बाद, तो हम इसके अंदर नई ब्लॉक किट डाल देंगे। तो यहाँ पर भाई तो इसके अंदर 100 नंबर पिस्टन ही डलवाना चाहता है, तो हमने जो इसके अंदर ये बोर करवा दिया है। देखिए यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड गरारी होती है, बहुत ही सख्त। इसको जो है आसानी से जो डाई होती है इसको नहीं काट सकती, तो जो खाद वाले के पास ही होती है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा न्यू मॉडल का क्लच हाउसिंग होता है ना, जो क्लच कटोरा होता है, ये इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। अब क्योंकि ये पतला हो गया, पहले ये काफ़ी मोटा था, तो अब क्या होगा, ये यहाँ से कटिंग हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, तो चलिए हम साफ कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर पहले आपने जो इसकी ये रबड़ होती है, यहाँ पर ये ऐसे लगानी है। जो इसके ऊपर नंबर होता है मैं आपको दिखा दूँ, देखिए ये इसके नीचे जाएगा, ठीक है, ऐसे। क्योंकि यहाँ पर जो अब ये कटोरा आएगा बड़े वाली, ये प्राइमरी गियर जो होता है, ये इसमें आसानी से लग जाएगी। अब यहाँ पर ये इसमें लग गई। तो अब यहाँ पर जो ये हमारी गरारी थी ना, जिस साइड से हमने इसको कट किया था, हमने उसी साइड से इसको लगाना है, जैसे कि ये पहले थी, ठीक है। अब फर्क क्या हुआ, ये काफ़ी चौड़ी थी, अब इसको जो है काफ़ी पतला किया गया है, ठीक है। अब इसका क्या रीज़न है ये मैं आपको दिखाऊंगा। अब यहाँ पर देखिए ये इसमें बिल्कुल प्रॉपर फिट आ गई। हाँ, तो अब यहाँ पर देखिए जो गरारी है ना, यहाँ पर ये प्रॉपर आ गई। अगर हम इसको ऐसे ही लगाते तो ये बहुत आउट हो जाती, तो ये ऐसे जो है पीछे फंस जाती है। तो ये इस तरीके से लगानी होती है। अब यहाँ पर ये इसकी प्लेट है, ठीक है। प्लेट को जो है आपने इस तरीके से लगाना है, और जो रिपट होती है ये आप ऊपर से लगाएं, ठीक है। कई बार जो है कुछ खराद वाले इसको मान लें ऐसे भी लगा देते हैं रिपट को, और उसके पलट को भी लगा देते हैं, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अब इसको थोड़ा थोड़ा हीट करेंगे, जिससे यहाँ पर ये रिपट फिलहाल हम रोक लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके से जो है इसको फिट कर लिया है। जो हमारे पास ये MK लाइट का ये क्लच हाउसिंग है, हमने फिट कर लिया है। 3 डिलक्स वाला, स्प्लेंडर प्रो वाला जो अब ये न्यू आ रहा है, ठीक है। मैं इसमें ये पुराना नहीं लगाऊंगा, इसमें दिक्कत रहती है, ठीक है। यहाँ पर इसकी प्रॉपर फिटिंग आएगी, ना ही थोड़ा बहुत ये वाइब्रेशन करेगा, जिससे यहाँ पर धड़कन वगैरह हो वो भी यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो इस तरीके से जो है इसको हम फिट कर लेते हैं। तो जो मैंने आपको दिखाया ये पहले काफ़ी मोटा था, और अब जैसे कि ये न्यू मॉडल का है, इस तरीके का आपको अब देखने को मिलेगा। क्योंकि जैसे कि आपने देखा होगा जो हमारी ये प्राइमरी गियर होती है, मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर ये काफ़ी चौड़ी होती है। जब ये पहले होती है, ठीक है, ये ऐसी होती है यहाँ पर, ठीक है। तो ये ऐसे चलती है, और जब होता क्या है, ये पहले जैपनीज़ है जो पहले आया करती थी। तो अब क्या करते हैं, मान लो अब तो ये सिंगल आ रही है, जब से सिडीडोन बाइक आई थी, सिडीडोन के अंदर जो है नई प्राइमरी गियर आई थी, ठीक है। सिडीडोन से शुरुआत हुई थी नई वाली की, अब वो सभी में आ रही है। तो यहाँ पर ये ऐसे चलती थी पहले, लेकिन क्या करते थे, ये दोनों साइड से काम करती थी, ठीक है। तो खराद वाले क्या करते थे, हम खराद वाले के पास जाते थे, ठीक है। इसको जो है जैसे कि इधर कट लगा है, तो इसके अंदर भी इस तरीके से कट लगवा के ना इसको इसमें फिट कर देते थे। तो ये जो है ना पहले इस साइड से चल रही थी, ठीक है। तो अब ये फेस बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से इसको रिपेयर करवा के ना, जैसे मैंने आपको दिखाया, ये यहाँ पर इस तरीके से चलेगी, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे ये फेस तो इसका जो कट जाएगा, यहाँ पे जितना ये गहरा कट है, तो ये अंदर चला जाएगा और ये प्रॉपर यहाँ पर फिट आएगी। तो यहाँ पर ये जैपनीज है, इतनी ज़बरदस्त ये प्राइमरी गियर थी ना, इसकी ना बहुत लंबे समय तक आवाज़ भी नहीं आती थी। ये इतनी ज़बरदस्त है, इतनी हार्ड होती है ये, ठीक है, इसकी जो ये प्राइमरी गियर है।
तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसको जो है इसको फिट कर देते हैं। तो चलिए अब मैं आपको दुकान पर जाकर दिखाऊंगा कैसे यहाँ पर ये प्रॉपर फिट आएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। साथ ही दोस्तों हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लेना। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको हमने कैसे फिट करना है, कितना यहाँ पर ये गैप इसमें रहेगा। तो यहाँ पर आप देखिए जो मैंने इसको फिट किया तो आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है, बिल्कुल सेंटर में ये चलेगा। देखिए देखिए तो यहाँ पर ये जो है बिल्कुल सेंटर में चलेगा, जिससे यहाँ पर ये बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगा। तो चलिए पहले मैं जल्दी से इस इंजन की फिटिंग कर लेता हूँ और उसके बाद आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा। पहले बहुत ज़्यादा इसके अंदर जो थी ये जैसे कि प्राइमरी गियर बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है और ये चेंज करने पर भी जो है इसकी आवाज़ बंद नहीं होती। तो ऐसे में होता क्या है, इसके लिए हमें जो क्लच हाउसिंग होता है यही पूरा चेंज करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको पूरा चेंज नहीं करना, सिर्फ खाद वाले से जो है इसको यहाँ पर कटिंग करवा के इसको चेंज करवा देना है और यहाँ पर इसकी फ़िटिंग कर देनी है। तो अब मैं इसकी फ़िटिंग कर लेता हूँ, ठीक है, इंजन की फ़िटिंग कर लेता हूँ, इसके बाद आपको इसकी साउंड सुनाऊँगा। तो गाइस यहाँ पर ये हमारे पास हीरो होंडा स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल है और ये मैं आपको दिखा दूँ 2002 मॉडल है, इसको 20-21 साल हो गए हैं। तो गाइस यहाँ पर देखिए जो मैंने आपको दिखाया कि जो हमारे पास ये क्लच कटोरा होता है, ठीक है, तो हमने इसको रिपेयर करवाया है। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये इसका पुराने वाला है 2002, इसके ऊपर लिखा हुआ है हीरो की, यहाँ पर ये आप बैजिंग लोगो देख सकते हैं, ठीक है, हीरो होंडा का ये लोगो है। तो यहाँ पर 2002 मॉडल है जो मैंने आपको दिखाया, ठीक है। तो हमने इसके कटोरे को रिपेयर करवाया था जो मैंने आपको दिखाया। तो यहाँ पर देखिए अब इसकी साउंड क्या भी ज़बरदस्त बनी है इंजन की, मैंने इंजन भी किया है, ठीक है। तो यहाँ पर गियर से लेकर इसमें प्रॉब्लम थी वो भी मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर अब इसकी मैंने फिटिंग कर दिया। तो जब मैंने इसकी ट्राई मारी दोस्तों, इसके अंदर से हल्की सी भी कोई भी किसी तरह की साउंड नहीं है, क्लच से लेकर जैसे कि हमारा ये प्राइमरी गियर काफ़ी साउंड करने लगता है। तो ये तो काफ़ी पुरानी बाइक है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि जो कटोरा होता है ये बड़ा, जो इसका पीछे वाला पॉकेट होता है बड़ी गरारी होती है, ये कट जाती है, दाग हो जाती है, तो ये काफ़ी आवाज़ करने लगती है, ठीक है। तो ऐसे में हम इसके अंदर ये रिपेयर करवा सकते हैं इस तरीके से। तो भाई का तो इतना बजट नहीं था तो मैंने इसको रिपेयर करवाया है। तो अब मैं इसकी आपको ट्राई लेकर दिखाऊंगा, तो मैं आपको इसकी साउंड भी सुनाऊंगा कैसी इसकी साउंड है। तो बाइक हमारी स्टार्ट है, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर देखिए थोड़ा अभी जो है साइलेंसर इसका थोड़ा खुला हुआ है, मैं पीछे हाथ रख लेता हूँ, आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा। इसके अंदर से हल्की सी भी साउंड नहीं है, देखिए यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए मैंने पीछे से साइलेंसर बंद कर लिया है और अब इसकी साउंड सुनिए। यहाँ पर आपको इसके अंदर से हल्की सी भी किसी चीज़ की साउंड नहीं मिलेगी। देखिए कितनी पुरानी बाइक है और यहाँ पर बिल्कुल साइलेंट इसका इंजन है, देखिए, देखा आपने। तो मैंने यहाँ पर कपड़े से बंद कर लिया है इसका साइलेंसर आपको दिखाने के लिए, इसके अंदर से हल्की सी भी साउंड नहीं है। तो देखिए जो मुझे भाई बोलते हैं कि जो इसका पुराना इंजन होता है हीरो होंडा का, उसकी इतनी अच्छी आवाज़ नहीं बनती। दोस्तों आवाज़ बनती है जब आप उसके अंदर जेन्युइन पार्ट ही नहीं डालोगे, आपको खराद वाला अच्छा नहीं होगा, खराद उसकी क्रैंक वगैरह प्रॉपर सही नहीं होगी, उसकी लाइन आउट होगी और यहाँ पर जो ये बोर सही नहीं होगा, तो ऐसे में उसके अंदर से कुछ ना कुछ आवाज़ें आती रहेंगी। तो मैंने इसके अंदर बिल्कुल जेन्युइन काम किया है, जितना मैंने किया है इस भाई का, ठीक है, उसके बजट के अनुसार। तो यहाँ पर इसकी आवाज़ बिल्कुल जेन्युइन बनी है। तो चलिए अब मैं आपको इसकी टेस्ट राइड लेकर दिखाता हूँ। यहाँ पर इसके अंदर से जो हमने ये कटोरा रिपेयर करवा के डाला है, तो इसकी कुछ साउंड आती है नहीं। देखिए मेरा सामान अभी यहीं पर पड़ा है, ठीक है, ठीक है, आप देख सकते हैं सब सामान यहीं पर पड़ा है। तो चलिए अब मैं इसकी थोड़ी सी टेस्ट राइड आपको दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर अकेला हूँ, अकेला ही इस बाइक को चलाऊँगा। भाई ने जो है इसको फुली मॉडिफाई कराया है, इसके अंदर नए टंकी टैपे, ठीक है, वाइजर वगैरह सब कुछ, इसके अंदर जो मीटर बॉडी होती है सब कुछ नया डलवाया है। आप देख सकते हैं बाइक सिर्फ 6000 कुछ किलोमीटर चली है। अलॉय व्हील आप देख सकते हैं, ठीक है, सब कुछ भाई ने जो है इसको बिल्कुल नया करवाना था, ठीक है। तो मैंने तो सिर्फ इसका इंजन का काम किया है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर इसकी कैसी साउंड बनी है। तो यहाँ पर देखिए जो मेन इसका क्लच है, क्लच के अंदर से हल्की सी भी किसी चीज़ की साउंड नहीं है। जो हम यहाँ पर प्राइमरी गियर डालते हैं उसके अंदर से जो की जैसे या फिर कू की काफ़ी आवाज़ आती है, तो इसके अंदर से कोई भी किसी तरह की साउंड नहीं है। देखिए आप सुन रहे होंगे, देखिए हल्की सी भी इसके अंदर कोई साउंड नहीं है। अभी बाइक मैंने कंप्लीट नहीं की, तो सोचा क्यों ना पहले आपको मैं इसकी टेस्ट राइडर लेकर आपको चेक कराऊं। देखिए मीटर इसका प्रॉपर चल रहा है, कभी आपको ये ना लगे। देखिए मैं रोड पर हूँ
ठीक है। और यहाँ पर मीटर जो मैंने आपको दिखाया 6363 किलोमीटर चला हुआ है। तो ये अभी मैंने इसकी जो है 500 से 700 किलोमीटर में पहले सर्विस करनी है, ठीक है। तो बाइक को मैं कुछ स्पीड में चलाता हूँ तो देखिए हल्की सी भी इसके अंदर से जो है क्लच की साउंड नहीं है, आप देख सकते हैं। और बाइक भले ही पुरानी हो गई है, मैं आपको दिखा दूँ जो 2002 मॉडल है, यहाँ पर देखिए इसकी लाइन कितनी ज़बरदस्त है। मैं बिल्कुल आपको हाथ छोड़ के दिखा रहा हूँ और देखिए बिल्कुल सीधी चल रही है, देखिए, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो बाइक के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं है, सिर्फ भाई को यहाँ पर बाइक ओके चाहिए थी। इसका इसने 2 बार जो है अब के साल में इंजन करा लिया था, लेकिन इसकी साउंड अच्छी नहीं बनी थी। तो ये भाई मेरे पास इसको लेके आया था। मेन साउंड जो इसके अंदर से बहुत ज़्यादा आ रही थी इसकी क्लच को लेकर, ठीक है। तो मैंने आपको सिर्फ ये रिपेयर करके दिखाया। तो यहाँ पर इस तरीके से दोस्तों आप जो इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो रिपेयर करके आप इसके अंदर ये क्लच हाउसिंग एक बार डाल के देखेंगे, साथ ही आपको नई प्राइमरी गियर डालनी है तो इसकी आवाज़ बहुत ही जेन्युइन बनेगी। तो यहाँ पर तो सबका अलग अलग बजट होता है, कोई इसके अंदर नया पार्ट डलवा लेता है तो कोई इसके अंदर रिपेयर भी करवा लेता है। तो ये पुरानी बाइक है, तो मैंने बहुत सारी ऐसी बाइक में जो है ये रिपेयर करवा के इनमें डाला है। तो सोचा क्यों ना आज के लिए आपको एक वीडियो के जरिए दोबारा मैं दिखाऊं कि इसको हम रिपेयर भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी ही जानकारी थी जो आज मैंने आपको इस वीडियो में शेयर की। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। सभी दोस्तों हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।